दिवंगत अभिनेत्री श्रीदेवी ने अपनी एक्टिंग के साथ साथ अपनी मासूमियत और खूबसूरती से सबके दिलों पर राज किया। आज भी जब श्रीदेवी को याद किया जाता है तो आंखें नम हो जाती हैं। श्रीदेवी की मौत की खबर सुन परिवार के अलावा फैंस भी सदमे में थे। एक बार फिर उन्हें याद किया गया। कॉफी विद करण के शो में गेस्ट बनकर पहुंची जानवी कपूर और खुशी कपूर ने बताया कि जब उन्हें अपनी मां के निधन के बारे में जानकारी मिली तो उनका कैसा रिएक्शन था। जानवी कहती हैं कि खबर मिलते ही वो खुशी के कमरे में गईं तो काफी रो रही थी। जानवी ने कहा, मैं अपने कमरे में ही थी और मुझे फोन आया। मुझे खुशी के कमरे में रोने की आवाज आ रही थी। मैं रोते हुए खुशी के कमरे में गई। जैसे ही खुशी ने मेरी तरफ देखा तो उसने रोना बंद कर दिया और मेरे बगल में बैठकर मुझे शांत करवाने लगी। मुझे रोता हुआ देख खुशी ने मेरे आंसू पोंछे और मुझे संभाला। मैं उस दिन को कभी नहीं भूल सकती। जानवी ने कहा कि इसके बाद उन्होंने कभी भी खुशी को इस बारे में सोचकर रोते नहीं देखा। वो कहती हैं, श्रीदेवी के चले जाने के बाद उनकी लाइफ पूरी तरीके से बदल गई थी। समय आने पर वो एक दूसरे के लिए बच्चे बन जाते हैं और कभी कभी एक दूसरे की माँ भी बन जाती हैं। वहीं करण जौहर ने श्रीदेवी को याद कर उनकी फिल्म की शूटिंग से जुड़ा एक किस्सा सुनाया। करण कहते हैं, श्रीदेवी स्विच ऑन स्विच ऑफ एक्ट्रेस थी। वो सेट पर शांत रहती थी। जब वो कैमरे के सामने आती तो वो सीन की जरूरत के हिसाब से पूरी तरीके से एक्टिव हो जाती थी। करण ने बताया कि गुमराह की शूटिंग के दौरान श्रीदेवी शांत बैठी हुई थी। अचानक से सीन शुरू हुआ और वो कैमरे के सामने एक्टिंग करते हुए पूरी एनर्जी के साथ चीख पड़ी। उन्होंने उस सीन का रिहर्सल नहीं किया था, इसीलिए लोग समझ नहीं पाए कि ये क्या हुआ। उसके हाथ से डर की वजह से लाइट छूट गई। गौरतलब है कि 24 फरवरी 2018 को दुबई होटल के बाथरूम टब में डूबने से उनकी मौत हुई थी। पति बोनी कपूर ने एक इंटरव्यू में बताया था कि ये नेचुरल मौत नहीं थी, ये एक एक्सीडेंटल डेथ थी। श्रीदेवी इतनी स्ट्रिक्ट डाइट पर रहती थी कि वो कई बार बेहोश भी हो चुकी थी। डॉक्टर कहते रहते थे कि उन्हें लो बीपी है। वो भूखी रहती थी, वो अच्छा दिखना चाहती थी और अच्छी बॉडी शेप चाहती थी, जिसकी वजह से वो खाती नहीं थी। बार बार डॉक्टर के समझाने पर भी वो नहीं मानी और उनके सख्त डाइट ने उनकी जान ले ली। नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो, फेसबुक को लाइक और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।